हेलो फ्रेंड्स, आज बनाते हैं हम ऐसी रेसिपी विंटर्स के लिए जो आपको पूरे विंटर्स में कफ एंड कोल्ड नहीं होने देगी, आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करेगी, सबको बेनिफिट मिले, चाहे एजिड हो चाहे बच्चे हों। डॉक्टर के पास जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आइए सोंठ की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आज यहाँ मैं गुड़ लूँगी 250 ग्राम्स। इसको मैंने चाकू से काट लिया है ताकि इजीली ये पिघल जाए। यहाँ मैंने ड्राई फ्रूट्स में बादाम, काजू और किशमिश लिया है। बादाम और काजू को मैं पीस लूँगी दरदरा, और किशमिश को हम एज इट इज़ यूज़ करेंगे। यहाँ मैं कढ़ाई गरम कर ली है मैंने। अब इसमें 3/4 कप देसी घी डालेंगे और हम इसको पिघाल लेंगे एकदम लो फ्लेम पे। अब मैंने इसमें 50 ग्राम्स सौंठ ऐड की है, ड्राई जिंजर पाउडर। इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे देसी घी में, लम्प्स नहीं फॉर्म होने देंगे। अब इसमें मैं टेस्ट के लिए सौंफ ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून। अब इसमें जो हमने गुड़ काटा था वो यूज़ करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे कंटिन्यूसली और गुड़ को हम पिघाल लेंगे। नोट कीजिएगा, इसमें आप कढ़ाई हैवी बेस की यूज़ करें। अब इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिए हैं मैंने जो पीसे थे, और किशमिश भी ऐड कर दी है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। विंटर्स में सौंठ खाने से गर्माहट रहती है, आपको सर्दी खांसी जल्दी नहीं होगा। इसको दूध के साथ रोज़ सुबह सर्व करें। थोड़ी देर बाद जो हमारा गुड़ है वो बिल्कुल भी कढ़ाई से चिपक नहीं रहा, और जो घी है वो सेपरेट होके ऊपर आ गया है। इसका मतलब हमारी सौंठ बनके रेडी है। अब हम इसको एक प्लेट मैंने ग्रीस कर ली है, इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। बहुत अच्छे से देसी घी से मैंने प्लेट को ग्रीस किया। अब इसमें मैं ये सौंठ को फैला दूंगी अच्छे से। ये रेसिपी आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट करेगी। अब हम इसको 2 से 3 घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैसे जैसे ठंडा होगा देसी घी भी जमेगा और गुड़ भी जम जाएगा। तो हम इसको 2 घंटे बाद चेक करेंगे तो ये जम गया। इसको अब मैं काट रही हूँ पीसेस में। ये मिठाई के पीसेस की तरह आराम से कट जाएगा, और आप रोज़ इसको दूध के साथ एक पीस लीजिए। देखिए देसी घी लगाया है तो आराम से प्लेट से निकलेगा, चिपकेगा भी नहीं। कितना ही सॉफ्ट है, बिल्कुल ही मिठाई के पीस की तरह। और इसमें चीनी नहीं है तो ये हेल्दी भी है। इसको ट्राई कीजिए, कमेंट्स में बनाइए आपको कैसी लगती है मेरी रेसिपी।